नमस्कार, आप सभी का हेल्दी इंडियन किचन में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको भी सर्दी जुकाम बहुत ज्यादा परेशान करता है और आप अपनी पसंद की चीजें नहीं खा पा रहे हैं सर्दी जुकाम की वजह से, तो आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसे हलवे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसे आप सर्दी जुकाम में भी खा सकते हैं और ये आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगा, बल्कि ये आपको जुकाम, सर्दी और खांसी में बहुत ही ज्यादा फायदा करेगा। अगर आप ये हलवा बनाकर खाते हैं तो इससे आपकी खांसी को भी आराम मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आपको बहुत ज्यादा जुकाम हो गया है, गला बिल्कुल बंद हो गया है, नाक बिल्कुल बंद हो गई है, यानी कि कफ बहुत ज्यादा गले में इकट्ठा हो गया है, तो उसको भी ठीक करने में बहुत मदद करता है। इसे बनाना बहुत ही ज्यादा आसान है, बहुत ही हेल्दी तरीके से हम इसे बनाकर तैयार करते हैं और आप इसे दिन में 1 से 2 बार, जब भी आपका मन करे मीठा खाने का या फिर जब भी आपको ऐसा लगे बंद हो रहा है, तो आप इस हलवे को तुरंत बना करके खा सकते हैं। इस हलवे को आप सिर्फ 5 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे आप बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को, सभी को दे सकते हैं क्योंकि ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी बहुत ही ज्यादा है। तो चलिए हलवे की रेसिपी शुरू करते हैं। गैस पर मैंने एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया था और अब इसमें डालेंगे हम 2 चम्मच देसी घी। यहाँ पर मैं गाय का देसी घी यूज कर रही हूँ। अगर आपके पास गाय का नहीं है तो आप नॉर्मल देसी घी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन गाय का देसी घी डालने से इस रेमेडी का इफेक्ट बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है। घी को गर्म होने देंगे। घी अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच बेसन। इसको घी के साथ अच्छे से मिला देंगे। आप ये मत सोचिएगा कि ये सिर्फ बेसन का हलवा है, इसमें हम और भी कई सारी चीजें ऐसी ऐड करेंगे जिससे आपके खांसी जुकाम में आपको आराम मिलेगा। तो पहले हम बेसन को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए बेसन हल्का सा भून गया है। अब हम इसमें डालेंगे 2 लौंग। अगर आपके पास लौंग का पाउडर है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर लौंग डाल रही हूँ। इसके जो फायदे हैं वो बेसन के साथ मिल जाए और उसके बाद अगर आप चाहें तो इसे चबाकर खा सकते हैं और अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे निकाल भी सकते हैं। इसी के साथ हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। आपके गले में जितना भी इन्फेक्शन है, दर्द है या फिर आपके गले में कफ जम गया है, तो इन सब चीजों को काली मिर्च का पाउडर, लौंग दूर करने का काम करता है और इसके साथ साथ आपकी खांसी को भी दूर करने का काम करता है। कुछ सेकंड्स के लिए इसको भूनिए। देखिए मैंने इसको थोड़ी सी देर भून लिया है और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार गुड़। जितना मीठा आपको पसंद है उसके हिसाब से आप डाल सकते हैं और इसको भी अच्छे से मिला देंगे बेसन के साथ। सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिला दिया है और अब इसमें डालेंगे कुछ बारीक कटे हुए बादाम और काजू। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और इनको हल्का सा मिला देंगे और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके हल्का गुनगुना पानी। आपने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, बहुत ज्यादा एक साथ ना डालें। देखिए मैंने लगभग 1 कप पानी इसमें डाल दिया है और इसको थोड़ी सी देर पका लिया है। और इसको इससे ज्यादा टाइट आप बिल्कुल ना करें क्योंकि जुकाम में जितना पतला हलवा आप खाते हैं वही फायदा करता है। तो गैस के फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और आप इसको हल्का गुनगुना किसी भी खांसी जुकाम वाले मरीज को दीजिए। बहुत ही अच्छा इसका फायदा है। एक बार में उनको काफी आराम मिलेगा और साथ में ये टेस्टी बहुत ज्यादा होता है। तो ये सिंपल सी और इजी सी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह की हेल्दी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। बाय बाय।